रिसर्च यूनानी मेडिसिन के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ अक्सीर सुरफ़ा। अक्सीर सुरफ़ा के इस वीडियो में फ़ायदे जानेंगे, इस कुश्ता के फ़ायदे जानेंगे। दोस्तों, आपसे एहतमाना गुजारिश है कि अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। आ जाने दोस्तों अक्सीर सुरफ़ा के फ़ायदे। अक्सीर सुरफ़ा एक यूनानी मेडिसिन है। इसको अलीगढ़ यूनिवर्सिटी वाले लोग बनाते हैं, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाती है। दोस्तों, इसके प्राइस की पहले बात कर लेते हैं हम। इसके प्राइस की बात करें तो आपको 69 रुपये का या 49 रुपये के लगभग में आपको ये मिल जाएगा। अक्सीर सुरफ़ा 10 ग्राम है ये, जैसे कि आप देख रहे होंगे, स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा आपको, हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, दिगर भाषाओं में लिखा हुआ है। ये देखो अलीगढ़ का लोगो लगा हुआ है यहाँ पर। और आप इसके कंपोजिशन की बात करें तो दोस्तों आपको ये सुबह शाम एक एक ग्राम चम्मच के अंदर डाल के खाना है। और जिसको काली खांसी होती हो उसके लिए बहुत ही मुफीद और बहुत ही बेहतरीन है। यानी काली खांसी, सूखी खांसी, किसी भी टाइप की खांसी हो, अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको ज़रूर इससे बेनिफिट मिलेगा, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। शहद के अंदर इसका इस्तेमाल करना है, आपको शहद ले लेना है 1 चम्मच और 1 चुटकी इसके ऊपर डाल के खा सकते हैं। या पाव किलो शहद के अंदर ये पूरी 10 ग्राम की शीशी मिला के सुबह शाम इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी रिज़ल्ट मिलेगा। और गर्म पानी के साथ अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही बेहतरीन है। आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं। दोस्तों, इसको इस्तेमाल करने के दरमियान आपको 20 मिनट पानी नहीं पीना। अगर आपको सफ़रा जैसी भी बीमारी होगी तो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। काली खांसी, सफ़रा और सर्दी की खांसी, दीगर तरीके की खांसी होगी तो वो भी ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। दोस्तों, ये मैं अक्सीर सुरफ़ा के बारे में वीडियो बनाने के लिए बहुत दिन से सोच रहा था, मेरे पास मौका नहीं मिल रहा था। इस वजह से मैं आज इसके बारे में आपको बता दिया कि ये अक्सीर सुरफ़ा किस काम में आती है। ये काली खांसी, सफ़रा और दीगर सीने की बलगमी खांसी, तमाम खांसियों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा, बहुत ही अच्छा इसका रिस्पॉन्स भी है। तो दोस्तों, ख़ास मकसद यही था बताने का। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो हमारे इस चैनल को। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़। अल्लाह ने